एकदम से नाक बहने लगे, सर्दी हो जाए, छींके आने लगे, ठंडी हवा का झोंका लगने के बाद आप बाहर निकल गए, ठंडी हवा का झोंका लगा एंड उसके बाद एकदम सडन आपको सारी कंप्लेन शुरू हो जाए, फीवर आ जाए, हाई ग्रेड फीवर रहे, उसमें शिवरिंग एसोसिएटेड रहे एंड साथ में बहुत ज़्यादा स्नीजिंग हो, रनिंग नोज़ हो एंड आँखों से नाक से पानी आने लग जाए या गले में थोड़ी सी खराश लगने लग जाए, तो वहाँ पे एकोनाइट आपको हेल्प कर सकती है। उसकी डोजेज़ एंड पोटेंसी आपको फिजिशियन से कंसल्ट करना है, बट इसके थ्रू अगर आप जाते हो तो आपने कंप्लीटली आपका जो केस है वो तुरंत ठीक हो जाता है एंड आगे जो आपकी प्रॉब्लम है वो बढ़ने नहीं पाती है। सो होम्योपैथी ट्रीटमेंट के थ्रू आप अपने आप को कंप्लीट क्योर कर सकते हो एक्यूट कफ एंड कोल्ड में।